सुवर्णपुर उलुंडारू चोरा चालाण बेले 242 बोतल कफ सिरप जबत होती। घटन तीन जन गिरफ होती। गिरफ व्यक्ति माने दिव्य जगदला, सिकंदर बाग और स्वीतु साहू। दिव्य जगदला घर उलुंडा ब्लॉक गंडा बाहाल रही बेले अन्य दुई जन घर बिनकारे। अभियुक्त मान एक नकली बंधुक सहित मारणास्त्र जबत होती। एमाने उलुंडारू एक टेम्पो जोगे जिला बाहर को कप सिरप चालाण करते। उलुंडा पुलिस खबर पाई चढ़ाऊ करथिला। आज अभियुक्त मानक कोर्ट चालाण कराजिबो बोली सोनपुर बीरमहाराजपुर एसडीपीओ एक साम्बादिक सम्मेलन सूचना दी।